إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال الله عز وجل وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا محترم حضرات بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھیوں اسلامی ماں اور بہنوں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں اور آپ سب کو اپنے گھر میں آج بیٹھ کر کے کچھ دین کی باتیں کہنے سننے اور سنانے کا موقع عطا کیا اللہ تعالیٰ ہم سب کی بیٹھک کو قبول فرمائے اور اس قسم کی مجلسوں میں جہاں دین سیکھا جائے اللہ کی کتاب نبی کی سیرت اور سنت سیکھی جائے اس قسم کی مجلسوں کی جو اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں اور نبی علیہ السلام اپنی حدیث میں جو فضیلت بیان کی ہے دعا کرو کہ اللہ تعالی ہم سب کو ان فضیلتوں کا مستحق بنا دے رب العالمین فرماتے ہیں سورہ زمر کی آیت فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ فبشر عباد اے نبی آپ میرے بندوں کو خوشخبری سنا دیں کون سے بندے الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه جو اچھی اچھی دین کی باتیں سنتے ہیں غور سے اور پھر اس پر عمل کرتے ہیں اولئک الذين هداهم الله یہی اللہ کے وہ محبوب بندے ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دے دی ہے ہمارے یہ بندے جو ہر وقت نماز میں مانگتے ہیں اهدنا الصراط المستقيم اللہ ہمیں صراط مستقیم نصیب فرما ہدایت نصیب فرما یہ لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت عطا کر دی فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ اولئک الذین ہداہم اللہ واولئک هم اولو الالباب یہ بہت بڑی سعادت مندی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو ہدایت دے اور مرتے دم تک ہدایت پر قائم رکھے اور اللہ تعالیٰ اسے نیک اعمال کی توفیق دیتا رہے میرے بھائیو جس موضوع پر ہمیں گفتگو کرنی ہے اس کی مناسبت سے میں نے دو آیتیں تلاوت کی ہیں ایک تو ہے قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون دونوں کو کبھی برابر نہیں سمجھنا چاہیے جو علم والا ہو اور بغیر علم والا ہو دونوں کو کبھی ایک درجے میں نہیں رکھنا کیوں علم والے کا مقابلہ کبھی وہ شخص نہیں کر سکتا جو علم والا نہیں ہے کیوں یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات
जिनको अल्लाह ताला ईमान के साथ इल्म दे दे, उनके दर्जात अल्लाह ताला बहुत बुलंद कर देते हैं बनिस्बत उनके जिनके जिनको अल्लाह ने ईमान तो दिया लेकिन इल्म नहीं दिया। यरफ़ाइल्लाहु लदीना आमनू मिनकुम वल्लदीना ऊतुल इल्म दर्जात, तो दोनों कभी बराबर नहीं हो सकते। लेकिन दुनिया में अल्लाह ने एक वसूल बयान किया, दूसरी आयत हमने जो आप हजरात के सामने पढ़ी वो है सूरत बनी इसराइल की आयत, वमा ऊतीतु मिनल इल्म इल्ला कलीला, दुनिया के लोगों तुमको इल्म भी दिया है लेकिन अल्लाह ने बहुत थोड़ा इल्म दिया है। अब अल्लाह और रसूल जैसा किसी को इल्म का इल्म नहीं हो सकता, जरा सोचिए। वमा ऊती तुम मेरा इल्म इल्ला कलीला, अल्लाह ने तुम में से किसको इल्म भी दिया है तो बहुत ही थोड़ा ही दिया है, अल्लाह ने पूरा इल्म नहीं दिया है। ये है कि दुनिया में जिसको अल्लाह ने इल्म भी दिया तो उसको बहुत थोड़ा दिया लेकिन पूरा इल्म अल्लाह ने अपने सामने। छोटी से बात रहा, देखें अल्लाह ने हमें इल्म दिया, देखने के लिए आपको आंखें दी, सुनने के लिए कान दिया, सब कुछ दिया है ना, लेकिन कल क्या होने वाला है ना, किसी इंसान को इल्म नहीं, किसी इंसान को इल्म नहीं है। और एक बड़े आलिम दीन है मौलाना सनाउल्लाह अमरत सरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, दुनिया के सारे लोगों का इल्म कितना नाकिस, अगर समझना हो तो एक चींटी पकड़ लो और किसी आदमी से पूछे इस चींटी के बाप का नाम बताओ, इसके बच्चे कितने वो बताओ, और इससे पहले इसका नसब क्या बताओ, एक चींटी की दास्तान इंसान नहीं बता सकता। लेकिन अल्लाह यालम वकद अहात अल्लाह बिकुल शैइन इल्मा, अल्लाह ताला उस चींटी की भी खबर रखते हैं। ला यखफा अलैहि शैइ, कोई चीज अल्लाह ताला से छुपी है ही नहीं है, ये है अल्लाह ताला इल्म है। इसलिए दोस्तों हमें ये दो तीन बातें हैं उनको याद रखना चाहिए कि अल्लाह ताला ने जो इल्म दिया वो बहुत ही महदूद है और दुनिया का हर इंसान अल्लाह की किताब और अल्लाह ताला के भेजे हुए नबी के लाए हुए इल्म का मोहताज है। बगैर उसके इंसान कभी कोई अपनी जिंदगी इस्लामी जिंदगी नहीं गुजार सकता। दोस्तों अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो इल्म है उसका उस इल्म का हासिल करना हम और आप में से हर एक के लिए फर्ज करार दिया है। तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम, हर इंसान पर हर कलमा गो पर इल्म हासिल करना जरूरी फर्ज है, फरीदा है। अब उसका इल्म जो है फर्ज किया गया वो दो तरह का है, एक है फर्ज ऐन और एक है फर्ज किफाया। फर्ज ऐन का मतलब कि हर कलमा गो हर मुसलमान को उसका इल्म होना जरूरी है। जैसे मिसाल के तौर पर 24 घंटे में अल्लाह ने हमारे ऊपर 5 वक्त की नमाज फर्ज करा दिया है और नमाज पढ़ने का तरीका सीखना क्या सही है क्या गलत, ये हर मुसलमान पर फर्ज है, चाहे मर्द हो या औरत, छोटा हो या बड़ा, अमीर हो या गरीब। और नमाज के लिए वजू की जरूरत है, वजू करने का क्या तरीका, वजू किन चीजों से टूटता है, किन चीजों से इंसान का वजू खराब होता है, इसका इल्म हर मुसलमान के लिए जरूरी है। यूं कहें रोजमर्रा के मसाइल जो जिंदगी गुजारने के हैं उन तमाम चीजों को इस्लामी तरीके पर अदा करना, इतना इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द औरत पर फर्ज है। एक है फर्ज किफाया, लेकिन अफसोस है आज बहुत सारे लोगों को इल्म वजू का भी सही तरीका मालूम नहीं होता, ये माँ बाप की बड़ी कोताही है। इतना कुरान याद होना फर्द ऐन है जिससे इंसान 5 वक्त की नमाज
पढ़ सके, पांच वक्त की नमाज पढ़ सके, हर एक पर इतना इल्म हासिल करना जरूरी है। और एक इल्म है फर्द किफाया, पहला जो है फर्द ऐन है, हर शख्स पर जरूरी है। और एक है दोस्तों फर्द किफाया, फर्द किफाया कहते हैं इतना इल्म हासिल हो कि अगर कोई मसला मुसलमानों का पेश आ जाए तो हर शहर हर महल्ले हर इलाके में ऐसे लोग मौजूद हों जो पेश आमदा मसाइल का हल बता सकें, इसको कहा जाता है फर्द किफाया। और ये उल्मा का काम होता है, किसका काम है? उल्मा का। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बड़ी आसानी दी, हर आलिम हर इंसान पर फर्द इल्म फर्द फर्द ऐन जो फर्द नहीं किया है, समझिए ना, फर्द किफाया है। लेकिन पहला जो फर्द ऐन है उतना इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर ज़रूरत है। बाकी बहुत सारे मसाइल जो रोज़ाना आते रहते हैं हर आदमी नहीं जानता, लेकिन ज़रूरत तो है, हलाल तरीके से करना है। अब वो कहीं भी टेलीफोन करके या किसी आलिम के जरिए पूछ लेगा तो उसके लिए ऊपर पूछना ज़रूरी है। फसअलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने में देखें दोस्तों, नबी अलैहिस्सलाम ने एक काफिला भेजा, बड़ी सी फौज भेजी, सर्दी का मौसम था, गए कुफार से जिहाद हुआ, ज़बरदस्त लड़ाई हुई दिन में। एक नौजवान थे, उनको काफ़ी ज़ख्म पहुंचा बदन पर, और सर्दी का मौसम, रात को सोए, उनको गुस्ल की ज़रूरत पड़ गई, जनाबत लाइक हो गई, शैतानी ख्वाब आया और नापाक हो गए। दिन में बहुत जख्म पहुंचा था, सुबह उठे तो एक खेमे दस दस पांच पांच जो आदमी थे, उस बेचारे ने अपने साथियों से पूछा, साहब मुझे गुस्ल की ज़रूरत है और नमाज फजर का वक्त हो गया है, लेकिन जख्म इतना ज़्यादा है और गर्म पानी का कोई इंतज़ाम नहीं, ये पानी ठंडा है, अब मुझे डर लगता है ठंडे पानी से कहीं वजू कर लिया नहा लिया और जख्म में अगर वो लगा तो शायद की जख्म बढ़ जाएगा, तकलीफ बढ़ जाएगी। और पानी भी मिट्टी या तांबे के बर्तन में, ऐसे खुले मैदान में था, अब खुले मैदान में पानी हो, बारिश ठंडी का मौसम हो, ठंडी हवा चले रात भर, पानी बहुत ठंडा हो जाता है, तो क्या करूँ, हमारे लिए वजू की रुख्सत है, तयम्मुम की रुख्सत है या कि नहीं? वहाँ जो लोग बैठे थे एक जबान होकर के लोगों ने कहा, नहीं पानी मौजूद है, तुमको गुसल ही करना पड़ेगा। भाई मुझे बड़ा डर, तुम कितना भी डर लगा लेकिन तुम्हें गुसल करना ही है। वो बेचारा ठंडे पानी से गुसल किया, जख्म बढ़ा और उसी में इंतकाल कर गए। सुन अबी दाऊद की रवायत, इंतकाल कर गए, दफनाया लोगों ने। जब काफिला पलट करके आया तो नबी अलैहिस्सलाम ने, जब मुजाहिदीन में कौन जिंदा वापस आए, कौन जख्मी है और कौन शहीद हुए हैं, जायदा लिया तो आपने फरमाया वो नौजवान नजर नहीं आ रहा है, अल्लाह सुरु तो मर गया बेचारा और हम लोगों ने दफना दिया, क्या हुआ? या रसूलल्लाह उसको दिन में जख्म पहुंचा था तीर और तलवार नेजों का, रात को नापाक हो गया, गुस्ल की जरूरत थी, उसने ये नहा लिया और जख्म में तकलीफ हुई, इंतकाल कर गया, उसने किसी से मसला नहीं पूछा। अल्लाह सुर्ख जिस खेमे में वो था अपने तमाम साथियों से पूछा और लोगों ने कहा कि तुम्हें तयम्मुम करने की कोई गुंजाइश नहीं, तुम्हें गुसल करना पड़ेगा, गुसल किया, लोगों ने मसला बताया, गुसल कर लिया, मर गया बेचारा। नबी अलैहिस्सलाम बहुत गुस्से में आए, अब जरा सुने, कातालहुमुल्लाह, गलत फतवा दे करके इल्म की जरूरत होती, देखें
उस खेमे में कोई मसला बताने वाला बेचारे के पास ना था। कातालू हो कातलहुमुल्लाह, गलत फतवा दे करके लोगों ने उसको मार डाला, अल्लाह उन फतवा देने वालों को भी मार डाले। अल्लाह अकबर, देखा आपने कितने गुस्से में आप आ गए, क्यों? बगैर इल्म के फतवा दिया। दोस्तों इल्म की जरूरत है। फिर आने पर मैं हल्ला सालो, वो चार पांच आदमी जो उसके साथ खेमे में थे, अगर उनको मसला मालूम नहीं था तो इतने बड़े लश्कर में बहुत इल्म वाले थे, उन खेमे वालों ने दूसरे खेमे वालों से क्यों नहीं जा करके पूछा? देखा आपने, अफ्तव बगैर इल्म, फतवा दिया बगैर इल्म। अल्लाह अकबर। मेरे भाई उधर देखें, ऐसे मसाइल जब पैदा हो, ऐसे मसाइल का सीखना जरूरी है। अगर कोई मसला नामालूम हो तो खामोश रहना नहीं है, बल्कि इस्लाम ने मुसलमान ऐसे आदमी फर्ज करार दिया है कि तुम इल्म वालों से पूछ लो और उसके मुताबिक अमल करो। तो दोस्तों जरूरत है इस चीज को समझने की, फर्ज ऐन इल्म और फर्ज किफाया हमारे अंदर। इसीलिए कहा जाता है हर मोहल्ले में, हर इलाके में उलमा की इतनी बड़ी टीम, इतनी बड़ी जमात होनी चाहिए जो हर पेश आमदा मसाइल का हल पेश करें, ताकि इंसान इस तरह से जहालत की जिंदगी ना गुजारे। मेरे भाइयों, जब आप हजरात ने समझ लिया तो फिर मैं कहूँगा जो इल्म भी मिला है लोगों को, इल्म भी बहुत ही कलील है। मुमकिन है जो आलिम आपके यहाँ है उससे किसी ने मसला पूछा, उस मसले का हल नहीं है, तो अल्लाह फरमाते हैं वह फौका कुल्लदी इल्मिन अलीम, इस आलिम की जिम्मेदारी है अपने से बड़े आलिम से फतवा पूछ करके और मकामी लोगों का मसला हल करें। यह बहुत ही हमारे फराइद में, जरूरियात दीन में से है। लेकिन आप ये चीज समझें, जब आप कहते बात आती कि वमा उती तो मिन अल इल्म इल्ला कलीला, मेरे भाइयों अल्लाह रब्बुल आलमीन की किताब, नबी की सुन्नत और सीरत, शरई मसाइल, ये अहकाम, इनका इल्म है, इनका सीखना और इन मसाइल का हल हमारे और आपके लिए ज़रूरी तो है और ये ज़रूरी रहेगा, इसके बारे में गौर फिक्र करना चाहिए। लेकिन अगर कोई मसला आ जाए तो उस मसले का हल किताब सुन्नत के इल्म में की रोशनी में हमको नहीं मालूम, किसी और से पूछें, उसको नहीं मालूम किसी और से पूछें। अल्हम्दुलिल्लाह हर ज़बानी में इतना उलमा रहते हैं कि हर मसाइल का हल मालूम हो जाता है। अपने से अपने अकल का इसमें दखल न दें, क्यों? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया दोस्तों दीन के मामले में अपनी अकल का दखल ना दो, जो सबसे बड़ी बीमारी आज की है। क्यों? वमा उती तुम मिन अल इल्म इल्ला कलीला, अपनी अकल का इस्तेमाल ना करो दीन के मामले में, शरीयत के मामले में अकल का दखल नहीं होना चाहिए। और आज सबसे बड़ा मसला यह है कि आदमी अकल को, दीन के इल्म को, दीनी इल्म को, किताब सुन्नत का इल्म कम इस्तेमाल करता है और अपने अकल बहुत ही ज्यादा, अपनी लॉजिक बहुत ज्यादा इस्तेमाल करता है, और ये सबसे बदतरीन चीज है दोस्तों। यही उम्मत को हिलाक और बर्बाद करने वाली चीजें हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ अहादीस में सिर्फ एक हदीस सुनाते हैं आपको, देखें कैसे मसला होता है। इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम अबू दाऊद, इमाम तिर्मिदी, इमाम इब्न माजा, इब्न हिब्बान, बहुत सारे मुहद्दिसीन ने बस सनद सही नकल किया। एक ताबई है अबू उमैया अश्शाबानी रहमहुल्लाह, नाम याद रखें अबू उमैया अश्शाबानी, इन्होंने मशहूर सहाबी अबू सालबा अल खुशनी रदी अल्लाह ताला अनु के पास गए और कहा या अबा सालबाता
كيف تقول في هذه الآية الله أكبر كيف تقول في هذه الآية اس آیت کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جس آیت سورۃ المائدہ کی آیت اے ایمان والو ایمان والو اگر تم علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم اے ایمان والو اگر تم اپنے آپ کو ہدایت پر رکھو اپنے آپ کو ہدایت پر رکھو لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم تو اگر کوئی تمہارا پڑوسی تمہارا مسلمان بھائی وہ گمراہ بھی ہوگا تو اس کی گمراہی کا کوئی نقصان تمہیں نہیں ہوگا اللہ اکبر یہ بڑی عجیب سی آیت ہے سورۃ المائدہ کی تو ابو ثعلبہ الخشنی نے خشنی سے پوچھا ابو امیہ نے ما تقول فی ھذہ الآیۃ یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو جی علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم ایمان والو لا یضرکم علیکم انفسکم تم اپنی اصلاح کرو ہدایت پر قائم رہو اور اگر کوئی انسان گمراہ ہوتا ہے تو تمہیں اس کی گمراہی سے کوئی نقصان نہیں پہنچے گا کہا کیا مطلب کہا تو اس کا مطلب لوگوں کو برائی کرتے ہوئے دیکھے ہم روکے نہیں تو حضرت ابو ثعلبہ نے کہا لقد سألت خبيرا اس آیت کے سب سے بڑے عالم سے تم نے سوال کر لیا کیا اشارہ تھا اس آیت کا سب سے زیادہ علم اچھی تفسیر مجھے معلوم ہے اللہ کے رسول کے بعد لقد سألت عنها خبيرا اللہ کے رسول کے بعد اس آیت کا مفہوم جو میں جانتا ہوں ہمارے علاوہ اتنا بڑا عالم اس آیت کا کوئی نہیں ملے گا کیوں لوگوں نے سنا ہوگا لیکن میں نے رسول سے سوال کیا ہے اس آیت کا معنی میں نے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا ہے میں نے کہا یا رسول اللہ یہ تو ہمیں حکم دے رہی علیکم انفسکم ایمان والو اپنے اپنی فکر کرو اگر تم ہدایت پر ہو تو دوسروں کے گناہ برائیاں تمہیں نقصان نہیں پہنچائیں گی تو کیا ہم لوگوں کو برائی سے روکے نہیں امر بالمعروف نہ کریں نہی عن المنکر نہ کریں اللہ رسول نے فرمایا لا بل تمروا بالمعروف وتنہوا عن المنکر اے ابو ثعلبہ آیت کا مطلب سمجھ لو خبردار کبھی لوگوں کو نیکی کے حکم دینے تاکید کرنے اور برائی سے روکنے میں کوتاہی نہیں کرنا کیا مطلب ہے کہ ہمیشہ جس شخص کو دیکھو برائی کر رہا ہے تمہارے فرائض میں سے ایک اس کو منع کرو اور اگر کوئی نیکی میں کوتاہی کر رہا ہے تو اس کو نیکی کی دعوت شرک کر رہا ہے شرک سے روکو توحید کی دعوت دو آگے حتی اذا رأیتا دوستو حتی اذا رأیتا شمحا مطع وحبا متبع ودنیا مؤثرا وعجاب المرء بنفسه یا عجاب کل ذی رأی برأیہ آپ نے ارشاد فرمایا خبردار آیت کا مطلب جو تم سمجھ رہے ہو وہ نہیں ہے کہ اپنی اصلاح کر لو اور دنیا میں سارے پڑوسیوں کو دیکھو اور مسلمانوں کو گمراہی کرتے ہوئے دیکھو منع نہ کرو نہیں تم نیکی کا حکم دیتے رہو برائی سے روکتے رہو یہاں تک کہ اذا رأیت شحا مطاع جب تم دیکھو کہ لوگ کنجوسی شح اور بخیلی کے پیچھے پڑ گئے ہیں کیا مطلب شح شح اس کو کہتے ہیں انسان کے اندر دنیا کی اتنی حرص
इतनी तमा हो कि सारी चीजें हासिल हो भी जाएं और गैरों को नाजायज तरीके से गसब करने की भी चाहत दिल में हो, इसको क्या कहा जाता है? शुभ। सबसे खतरनाक बीमारी दोस्तों, इय्याकुम वश्शुभ फइन्नमा अहलक मन काना कबरकुम अश्शुभ। हजरत अब्दुर्रहमान बिन अबी औफ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उमरा करने के लिए गए मदीने तैयबा से, खाने काबा का तवाफ कर रहे थे और तवाफ करते हुए कोई और दुआ मांगने के बजाय अल्लाहुम्मा केनी शुह नफसी, अल्लाहुम्मा केनी शुह नफसी, ए अल्लाह हमारे नफ्स को शुह से बचा लेना। एक साहब थे, उन्होंने देखा है बूढ़ा उमरा करने के लिए आ गया और बेवकूफ ने कोई दुआएं नहीं याद की, जब से देख रहे एक ही दुआ पढ़ता है, अल्लाहुम्मा केनी शुह नफसी। बूढ़े हो गए थे, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अशरे मुबशरा इतना ऊंचा मकाम रखने वाले सहाबी, तवाफ से फारिग हुए, दो रकात मकाम इब्राहिम पर पढ़ी और जाके किनारे बैठ के आराम कर रहे हैं कि आराम कर ले, उसके बाद सफा मरवा के सही करेंगे। अब वो इंसान जो बार बार इनको एक ही दुआ मांगते हुए देखा, अल्लाहुम्मा केनी शुहा नफसी, अल्लाहुम्मा केनी शुहा नफसी, ऐ अल्लाह मैं मुझे नफ्स के शुह से बचा लेना। फारिग हुआ, आके पूछता है कि बूढ़ा कौन है? कहा क्या हुआ? कहा ये बूढ़ा दुआ भी नहीं याद किया और चला आया उमरा करने के लिए। कहा क्या हुआ? कहा कि जब से ये तवाफ करा पूरे सात चक्कर में इस बेवकूफ बूढ़े ने एक ही दुआ मांगी, क्या? अल्लाहुम्मा केनी शुह नफसी, अल्लाह मुझे शुह से बचा लेना, मेरे नफ्स को अल्लाह ताला शुह से पाक रखना। कहा कौन? कहा ये बूढ़ा बैठा हुआ है। कहा बेवकूफ कौन है मालूम? कहा नहीं। कहा अब्दुर्रहमान इब्न औफिन, अल्लाह के रसूल के सहाबी अशरे मुबशर अब्दुर्रहमान बिन औफ है। इतना कहने के बाद उसके पांव तले जमीन निकल गई, मैंने किसको बेबूढ़ा बेवकूफ कहा? आगे बढ़े, कहा हजरत हमने आप पर एतराज किया, माफ रखिएगा, लेकिन आप एक ही दुआ क्यों पढ़ते रहे? पूरे सात चक्कर में एक ही दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा केनी शुहा नफ्स, अल्लाह मेरे नफ्स को शुह के बुराई से पाक रखना। कहा तुमको मालूम है अगर किसी इंसान ने अपने नफ्स को शुह से पाक कर लिया तो उसका ईमान उसकी आखिरत संवर जाती है। क्यों? लम अजनी, अपनी बीवी पर इक्तफा करेंगे, किसी गैर की बेटी बीवी पर निगाह नहीं। क्यों? जो हलाल तरीके से अल्लाह मुझे दे दिया उसी पर मैं इक्तफा करूंगा। वलम अशरिक, कभी किसी का माल नहीं चुराऊंगा, माल नहीं गसब करूंगा। क्यों? हमारा नफ्स पाक है, अल्लाह ने जो दिया हमारा नफ्स उस पर किनात कर रहा है। कहा पचासों बुराइयों से बचेंगे अगर मैंने अपने नफ्स को शुह से बचाया। आपने साथ फरमाया ऐ अबू सालबा, इस आयत का मतलब यह है बराबर तुम अमर बिल मारूफ करते रहना, बुराई से लोगों को मना करते रहना, इस फरीदे को अदा करना, इसमें कोताही ना करना जब तक कि चंद बुराइयां पैदा ना हो जाएं। उनमें सबसे पहली बुराई हत्ता इदा रायत शुहम मुता, नंबर दो वहवा मुत्तबा, आदमी अपने हवा की पैरवी करने लगे। दोस्तों हवा, हवा के माने समझते हैं? कुरान पाक के वन्नज मीदा हवा, कसम है सितारों की जब हवा हो जाए, क्या मतलब? झड़ जाए, छुप जाए, सारी चमक दमक खत्म हो जाए। हवा के माने आते हैं ऊपर से नीचे गिरा देना, औतहवी बिहरी हो फी मकान इन सहीक, ऊपर से फेंक देना, गिरा देने को कहा जाता है हवा।
शरीयत के इस्तेलाह में हवा कहते हैं बिदात को। आपका नफ्स जिसको दीन समझ ले आप वो करने लगे। अल्लाह की किताब एक तरफ, नबी की सुन्नत एक तरफ, आपका नफ्स जो अच्छा समझे वो करने लगे, उसको क्या कहा जाता है? हवा। लोग शरीर दो चीजें हैं दोस्त, एक है होदा और एक है हवा, दोनों में टकराव है। अगर हम नजात चाहते हैं तो होदा की पैरवी करें, अगर होदा को छोड़ करके हवा की पैरवी किए तो कुल्लु बिदअतिन ज़लालह व कुल्लु ज़लालतिन, चूंकि हवा पर हवा जो है, जो हवा की इत्तेबा करता है उसको जहन्नम के किनारे से ढकेल दिया जाएगा। इसीलिए बिदात का नाम क्या पड़ गया? हवा। और इसी को कहते नफ्स परस्ती। क्या? नफ्स परस्ती। अल्लाह की किताब एक तरफ, नबी की सुन्नत एक तरफ, लेकिन नफ्स जिसको पसंद कर ले, जो नफ्स को अच्छा रख जाए, वह अपने नफ्स की पैरवी करने। क्या मतलब है? दूसरी बुराई वह मुत्तबा, जब लोग खुदा की पैरवी छोड़ दें, खुदा की पैरवी छोड़ दें। और शरीयत के इस्तेलाह में याद रखना, खुदा के बाद जितनी चीजें होती सब क्या होती हैं? हवा होती हैं। एक है खुदा, खुदा एक है और हवा जो है वो सैकड़। हर वो चीज खुदा को छोड़ करके मुसलमान जिसको अच्छा समझे दीन या दुनियावी एतबार से, उसी चीज को क्या कहा जाता है? हवा। दोस्तों याद रखो, हवा का मतलब है दीन एक तरफ, हिदायत एक तरफ, और इंसान अपना किसकी पैरवी कर रहा है? हवा की, गैर होदा की। होदा एक है, होदा का ठिकाना जन्नत है, और हवा सैकड़ों है, और हवा का ठिकाना अंजाम क्या है? जहन्नम है। हवा मुत्तबा। दूसरी बुराई, ए अबू सालबा, जब तुम देखो कि लोग सुन्नत की बात मानने के लिए तैयार ही नहीं है, किताब की बात सुनने के लिए तैयार, कुरान पढ़ पढ़ करके मुर्दों को खूब बख्शें, दुकानों के इफ्तिताह में खूब खत्म करवाएं, और रमजान लग जाए तो एक मरतबा कुरान सुनना फरीदा समझ लें, साल भर तो तिलावत ना करें लेकिन रमजान में एक खत्म सुनना जरूरी समझ जाएं। लेकिन ना कुरान पर अमल हो, ना सुन्नत की बातें माने, ना कुरान की बातें माने, बात सिर्फ किसकी मानता है? अपने नफ्स के, हवा की। आपने शास्त्र में हवा मुत्तबा, जब लोग दीन को छोड़कर, शरीयत को छोड़ करके, किताबुल्लाह सुन्नत रसूल हिदायत को छोड़ करके हवा की पैरवी करने लगे, कोई दीन की बात सुनने के लिए तैयार ही ना हो, तो उस वक्त तुम जरा अपने दीन की हिफाजत करना। कितने हो गए बेटे? दो। नंबर एक शोह मुताशु, नंबर दो हवा मुत्तबा, नंबर तीन दोस्तों वह दुनिया मुसरा। और ए अबू सालबा, जब तीसरी बुराई और पैदा, दुनिया मुसरा, क्या मतलब? हर आदमी दुनिया को दीन पर तरजीह देने लगे। दीन के लिए तो दुनिया की एक चीज छोड़ने के लिए तैयार नहीं, लेकिन दुनिया के लिए पूरा दीन छोड़ दे तो उसको कोई परवाह नहीं। अल्लाह अकबर। और ये बीमारी दोस्तों जब आ जाए उम्मत में, दुनिया की मोहब्बत, जहां दीन पर गाली भा जाए, तो अल्लाह चांस देता है अगर इंसान तौबा ना करे तो उसके लिए हिदायत का दरवाजा बंद। क्यों मेरे भाई? ये कमबख्त हमेशा दुनिया को किस पर तरजीह देता है? दीन पर। कल्ला बल्ला तुहिबून अल आजिला व तज़रून अल बदबख्त, अब तुझे हिदायत नसीब नहीं होगी। कल्ला का मतलब कल्ला, हरगिज नहीं, अब तुझे हिदायत नसीब नहीं होगी। क्यों? बहुत चांस दिया, अकल दी, नबी भेजा, मुस्लिम मुआशरा अता किया,
हर एतबार से तुझे इस्लाह का चांस दिया, लेकिन तू कभी दुनिया को दीन के लिए छोड़ने के लिए तैयार नहीं। हमेशा दीन तो छोड़ देगा दुनिया के लिए, लेकिन दुनिया को दीन के लिए छोड़ने के लिए तैयार, इसलिए तेरे लिए हिदायत का रास्ता बंद। इन्नहा उला युहिब्बून अल आजला, आगे सुनते हैं ना, इन्नहा उला युहिब्बून अल आजला वयदरूना आखरा। अल्लाह अकबर, ये दुनिया से बड़ा प्यार इनको है ना, दुनिया से बड़ा प्यार हो गया है, इतना प्यार हो गया, इतने अंधे हो गए कि मरने के बाद कबर हशर में क्या होगा सब भूल गए। न कबर का डर है, न हशर का डर है, न जहन्नम का डर है, हिसाब किताब का डर है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कल्ला बल्ला तुहिब्बून अल आजिला वतदरून अल आखिरा। अब इनके लिए हिदायत का दरवाजा बन, और तकरीबन हर जुमे को फजर की नमाज की दूसरी रकात में सूरह दहर पढ़ते होंगे तो उसके अंदर बड़ी वजाहत है अब इनको हिदायत मिलने वाली। क्यों? कल्ला बल्ला तो है बोरल, और सूरह क़यामत भी है। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया अब उसा दुनिया उसना, जब दुनिया को तरजीह देने लगे, कितने हो गए? तीन। नंबर चार, वह एजाबुल मरई बिनफ्सी, आदमी थोड़ा सा पढ़ ले, किसी से कुछ सुन ले और अपने थोड़े से इल्म, थोड़ी से नॉलेज मालूमात पर अब इतना उसको खुशफहमी हो जाए कि अब उलमा की और किसी आलिम के पास सीखने और बैठने की कोई जरूरत बाकी ना रह जाए। कहता हमें क्या, हमें इनकी जरूरत नहीं है, उनकी जरूरत नहीं, उनकी जरूरत नहीं, उनकी जरूरत नहीं, हमें बहुत कुछ मालूम। वह एजाबुल मरई बिनफ्सी। नंबर पांच, चार चीजें हो गई। नंबर पांच, वह अमरन ला युदानुल, कितना भी किताब और सुन्नत पेश कर दो लेकिन कोई तुम्हारी बात सुनने के लिए तैयार ना हो और ना अपनी इस्लाह करने के लिए। तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ऐसे मौके पर जब ये पांच बुराइयां सामने आ जाए तो ऐसे मौके पर अलैका बिखासति नफ्सिक, इस फितने के दौर में अपने ईमान की हिफाजत कर लो, जब भी तुम नजात पा जाओगे। अल्लाह अकबर। ये है मेरे भाई दोस्तों, ये है दीन और ईमान। अलैका बिखासति नफ्सिक बिनफ्सिक, अपने नफ्स को अपने ईमान की हिफाजत करो। अब ऐसे मौके पर अगर तुमने अपने आप को दीन पर कायम रख लिया तो तुम्हारे नजात के लिए काफी है। क्यों? आगे फइन्ना मिन वराएकुम अय्याम सब्र। अब ये हालत जब दुनिया में हो जाए मुसलमानों की तो इसके बाद अय्याम सब्र आएंगे। क्या आएंगे? सब्र के दिन। क्या मतलब? अब तुम्हें दीन पर कायम रहने में बड़े बड़ा सब्र करना पड़ेगा। फहिल्ला मिन वराएकुम अय्याम सब्र अस्साबिरु फीहि कलकाबिद अलल जमरा, और इतना सब्र करना, दीन सब्र से मुराद दीन पर, तौहीद पर कायम रहना, इत्तबा सुन्नत पर कायम रहना, शरीयत इस्लामिया पर कायम रहना, शिर्क व बिदात से बचते रहना, अपने आप को हिदायत पर कायम रहना, इतना मुश्किल हो जाएगा उस मौके पर सब्र करना। अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कल काबिद अलल जमरा, आग जला करके आदमी को उस पर खड़ा कर दो, या गरम गिलास, गरम चीज, आग का अंगारा, उसको हाथ में पकड़ाओ तो जितना सब्र करना पड़ता है उस आग पर उससे ज्यादा सब्र करना मुश्किल होगा उस वक्त दीन पर चलने में। लेकिन आपने बड़ी बशारत सुनाई, आपने फरमाया मुश्किल तो बहुत हो जाएगा उस मौके पर, लेकिन अगर तुमने अपने आप को दीन पर कायम रखा,
اس تکلیف کے باوجود. تو آپ نے فرمایا تم میں سے جو انسان ہمت کر کے اس وقت دین پر قائم رہے گا فلہ اجر خمسین رجلن, جب وہ ایسے فتنے کے دور میں عمل کرے گا دین پر قائم رہے گا تو اس کو اللہ ایک آدمی عمل کرے گا تو 50 آدمیوں کے عمل کے برابر اللہ تعالیٰ اس کو اجر دیں گے. تکلیف تو ہوگی لیکن ثواب بھی بہت پائے گا. اجر و خمسین رجلن, 50 آدمی کے برابر اجر و ثواب پائے گا. صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ اجر و خمسین منہم, اس زمانے کے بے ایمان و بے دین 50 آدمی؟ آر فرمایا لا بل اجر و خمسین منکم, میرے صحابیو تمہارے 50 آدمی کے برابر اللہ اس کو اجر و ثواب دے گا. میرے بھائیو کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اعجاب المرء, یہ بدترین گناہوں میں سے. حضرت ابو برزہ الاسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ایک دن نبی علیہ السلام نے خطبہ دیتے ہوئے فرمایا انما اخشى علیکم شہوات الغی فی بطونکم و فروجکم و مضلات الہوا, اے لوگو ہمیں سب سے زیادہ ڈر اور خطرہ آخری زمانے میں میرے امت پر جو ہے وہ یہ ہے, نمبر ایک شہوات الغی فی بطونکم و فروجکم, پیٹ اور شرمگاہ کی حوث پوری کرنے کے لیے لوگ اسلام کو چھوڑ کر کے ہر طریقے کے حرام چیز اپنا لیں گے. سب سے بڑا انما اخشى علیکم شہوات الغی, حرام کھانے اور حرام خواہش پوری کرنے کے یہ دو گناہ سب سے زیادہ مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ میرے امت کے لوگ اس میں میرے بعد مبتلا ہو جائیں گے. اور سب سے بڑی چیز وہ مضلات الہوا, اور لوگ کتاب و سنت کو سیدھے چھوڑ کر کے ہوا کے پیچھے پڑ جائیں گے. حضرت ابو درد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں بڑی پیاری بات, کہتے ہیں لولا ثلاثۃ, اگر تین چیزیں دنیا کے مسلمان چھوڑ دیں تو کبھی گمراہی نہیں ہوگی. گمراہی سے بچنا ہے تو کتنی چیزیں؟ تین. نمبر ایک شوح متا و ہوا متبا و اعجاب المرء بنفسہ. نبی علیہ الصلاۃ والسلام ایک حدیث 12 چیزیں بیان کی, فرمایا ثلاث درجات و ثلاث کفارات, بیان کرتے ہوئے فرمایا و ثلاث مہلکات و ثلاث منجیات, تین چیزیں نجات کی ہیں اور تین چیزیں ہلاکت کی ہیں, مہلکات ہیں. صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ مہلکات کیا ہے, ہلاک کر دینے والی چیزیں کیا ہیں؟ آپ نے ارشاد فرمایا امل مہلکات, مہلکات ہلاک کر دینے والی چیزوں میں سے تین چیزیں یہ ہیں, شرح متا و ہوا متبا و اعجاب المرء بنفسہ. انسان ہوا کی متبع, شہوات کی پیروی, اور خطرناک چیز تیسری جو ہے وہ اعجاب المرء بنفسہ. آدمی تھوڑا سا علم سن لے, حاصل کر لے یا ریسرچ کر لے اور اسی پر فخر کرتا ہوا اب فتوی بازی اور دعوت کا کام کرنا شروع کر دے. وہ اعجاب المرء بنفسہ, ہم جو نہیں دیکھ رہے نیست کا معاملہ آ جائے. تو دوستو اسی لیے حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے اگر تین چیزیں اپنا لیں تو صلح الناس, لوگوں کی پوری اصلاح ہو جائے. نمبر ایک انسان اپنے نفس کی اصلاح کر لے اور ہوا کی پیروی ترک کر دے. نمبر دو انسان شہوات کی پیروی ترک کر دے. نمبر تین انسان اپنے آپ کو ایک دائرے میں رکھے, شریعت پر قائم رکھے, اپنے علم اپنی رائے اپنی سمجھ اپنی ریسرچ پر غرور و گھمن کر کے اپنے آپ کو سب سے بڑا
ना समझ ले, ये नहायत खतरनाक चीज है दोस्तों, और यही उम्मत को हमेशा नुकसान पहुंचाती है। और आज भी तकरीबन यही चीजें उम्मत की गुमराही का बहुत बड़ा सबब बन रही हैं। हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु एक मरतबा कादी शुरे करते हैं, हम लोग नबी अलैहिस्सलाम के साथ अली रदियल्लाहु ताला अन्हु के साथ हम लोग जा रहे थे, कादी शुरे और हजरत अली दोनों जा रहे थे। मस्जिद के अंदर एक साहब दर्स दे रहे थे, अल्लाह अकबर, जरा सोचो इस कुर्सी सीट पर आना और दाई बनना और इस तरह से इस्लाह का और अपने इल्म से लोगों को फायदा पहुंचाना, इसके लिए बड़े इल्म की जरूरत पड़ती है। हजरत अली रदी अल्लाह तआला ने देखा कि आदमी दर्स दे रहा है मस्जिद में, कादी शुरे को कहा रुको चलो इसको बुलाओ। कादी शुरे आए, कहा दर्स बंद करो। कहा क्यों? कहा अमीरुल मोमिन अली बिन अबी तालिब बाहर खड़े हैं। बहरहाल अली रदी अल्लाह तआला ने बुलाया, कहा कि चंद सवालात किए, इंटरव्यू लिया, उसका इम्तिहान लिया, इंतहा और वो बड़ी अच्छी बातें हैं, पूछा कि तो तीन सवालात किए, तीनों सवालों का जवाब जब वो सही दे दिया, कहा अब पता चला तुम आलिम हो, दर्स देने के मुस्तहिक हो, अब तुम्हारी बात लोग सुने और लोगों को तुम अपने इल्म से फायदा। अल्लाह अकबर। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं मैं मदीने में आलिम था, लेकिन कहते हैं जब तक 40 आदमी ने, कितने मदीने के 40 बड़े उलमा ने हमारा इंटरव्यू लेकर के हमें पास नहीं किया, हमें मदीने में फतवा देने की इजाजत नहीं थी। और आज मालूम फतवा थोक के हिसाब से चलता, और पता चला ना आलिम ना बस मिस्टर है और बर्दर और सिस्टर है, नतीजा कुछ ना निकला। सोचो जरा सा मेरे भाइयों, ये बहुत बड़ा फरीजा है, इसीलिए हमेशा इंसान को चाहिए अपने अकल का दखल ना दे। अकल हमारी, हम अकल से कोई चीज फैसला करें नहीं, ये मेरी लॉजिक है, अकल ये कहती है, इस्लाम में अकल का दखल नहीं है। इसीलिए दोस्तों इस्लाम मिसाल के तौर जितनी गुमराहियां फैली हैं, इंसान ने जब अपनी अकल का इस्तेमाल किया, जहां कुरान आ जाए, जहां हदीस आ जाए, जहां शरीयत मौजूद हो, जहां सुन्नत मौजूद हो, जहां नुसूस मौजूद हो, वहां इंसान को अपनी अकल से कोई आगे बढ़ने की इजाजत नहीं। जितने गुमराही कदरिया क्यों आए अकल में, अकल से मोतदरा क्यों पैदा हुए, नश के होते हुए उन्होंने अकल का इस्तेमाल किया। आप पूरी तारीख पढ़ ले, जितनी गुमराहियां दुनिया में आई हैं, सारी गुमराही कब आई है, जब नश को किताब और सुन्नत को छोड़ करके इंसान अपने अकल का इस्तेमाल शुरू किया है। आपके यहां सर सैयद अहमद खान कैसे गुमराही में गए, कैसे गुमराही में गए, मौजदात का इनकार, हदीस का इनकार, कुरान के नसूस का इनकार, सिर्फ अकल नहीं, इसका यह माना होगा, इसका यह माना होगा, इसका यह माना, सारी गुमराही अकल परस्ती में आई है मेरे भाइयों। तो जहां अकल परस्ती आई, अकल परस्ती में कदरिया पैदा हुआ जिसने तकदीर का इनकार किया, अकल परस्ती मोतदरा पैदा हुए जिन्होंने बहुत सारे नुसूस का इनकार कर दिया। तो अकल परस्ती जो है यही असल में गुमराही का सबब बनती है। इसीलिए नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जहां अल्लाह की किताब और जहां नबी की सुन्नत आ जाए, तुम्हारी अकल काम करे या ना करे, तुम्हारा काम क्या, समझना वाताना। ये है मेरे भाई इस्लाम, समय न वाताना, हमने सुन लिया और मान लिया। क्यों? ये भी एक इम्तिहान होता है, एक किस्म का इम्तिहान है, लिनफ्तिनहुम फी, हमने इसलिए ऐसे किया ताकि इनको आजमाए एक फितने के जरिए। जहां इंसान, प्यारे नबी कितनी प्यारी बात कहते हैं,
अल्लाह अकबर। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, लोगों हमने खूब तजर्बा कर लिया, खूब तजर्बा कर लिया, हर इंसान को अपनी अक्ल को किताब व सुन्नत के सामने छोड़ना पड़ेगा। क्यों? मोदे पर मसा कहां करते हैं भाई, ऊपर की नीचे, आना की पसीना कहां होगा, चमड़े की बदबू कहां से आई, जूते नीचे से। हजरत अली कहते हैं, लव कान दीन बिर राय, लोगों मेरी राय तो कहती है कि मोदे पर मसा नीचे हो। नहीं समझ में आया भाई, मोसे में बदबू गंदगी कहां होगी, नीचे में, ऊपर तो कुछ नहीं होगा। हजरत अली कहते हैं, लोगों सुन लो, मेरा दिल तो अकल कहती है कि मोदे का मसा कहां होना चाहिए, नीचे, लेकिन प्यारे नबी की सुन्नत कहती है मोदे पर मसा। अल्लाह अकबर, कितनी प्यारी बात है। कहते लव कान दीन बिर राय, अगर दीन को इस्लाम किताब सुन्नत को अपनी राय से समझना लगता तो हमारी अकल तो यही कहती कि मोदे पर मसा नीचे हो। लेकिन अली, कितना भी तू अकलमंद है, तेरी लाखों अकलें जो है नबी के एक सुन्नत के लिए छोड़ेगा तब मुसलमान बनेगा। आज कहते हैं ठीक है भाई, लेकिन लॉजिक तो भी कुछ है, पता नहीं कौन सी लॉजिक है, कौन सी लॉजिक है मेरे भाई, सोचो जरा सा, हम कहां जा रहे हैं। लव कान दीन बिर राय, अगर इस्लाम में दीनी मसाइल में राय का दखल होता तो लकाना आल खुफे औला बिल मसे मेरल असफर खुफे औला मेरल मसे अलफ़दार। लेकिन क्योंकि जहां किताब सुन्नत आ जाए वहां हमें गर्दन झुका देना है, अल्लाह अकबर, हमें वहां अकल का दखल नहीं देना है। अब आज हमारे लिए सबसे बड़े परेशानी यही है कि हम अकल का दखल देना शुरू कर देते हैं। और कोई कहे अकल से बात के नहीं भाई, हमें तो ऐसे समझ में आता है मुसलमानों के लिए ही ये मुनासिब है, तो आदमी वही उसी के पीछे पड़ जाता और समझता है सबसे अच्छी बात। क्यों? वहां तक इनकी अकल नहीं, लोगों की नहीं गई, जहां हजरत की अकल वहां तक पहुंच गई। तो मेरे भाइयों, कोशिश करो कि हमेशा अपनी अकल को, अपनी समझ को, अल्लाह अकबर, है अपनी अकल को, अपनी समझ को नुसूस से वाबस्ता रखो। जहां किताब आ जाए, नबी की सुन्नत आ जाए, किताबुल्लाह की आयत आ जाए, नबी की हदीस आ जाए, सहाबा का कौल आ जाए, वहां हमें अपनी अकल का इस्तेमाल तर्क कर दिया जाए। अब मिसाल के तौर पर एक छोटी सी बात है, बड़ी आसान सी बात, एक शख्स ने अपनी अकल का इस्तेमाल किया, सही बुखारी की कितनी हदीसों का इनकार कर दिया। एक छोटी सी मिसाल दें, सही बुखारी और मुस्लिम की रवायत, जहां अकल की बात आई वहां हदीसों का सफाया करना शुरू हो गया। क्यों? हमारी अकल से हदीस टकरा रही है। नाम नहीं लेता, एक साहब ने कहा यह हदीस झूठी है, बुखारी की हदीस क्या है, झूठी है, अकल का इस्तेमाल। क्यों? हदीस में आया कि अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को इम्तिहान लेना चाहा, मलकुल मौत को भेजा, हदीस आ गई होगी सुनने, मलकुल मौत को भेजा और कहा कि जाएं, मलकुल मौत को भेजा और कहा कि जाएं मूसा की रूह कब्जा करो। हदीस याद आ गई ना, मलकुल मौत आए, जैसे हाथ लगाए, आए तो इंसानी शक्ल में आए। अब लाजमी चीज, फितरी चीज है, कोई इंसान आपके गलों को दबाने लगेगा तो मूसा से ऐसा तमाचा मारा कि आंख निकल गई। अब फरिश्ता बेचारा वापस गया, अल्लाह ये तो बहुत मुश्किल आदमी है, ये क्या किया, अरे ऐसी थप्पड़ मारा कि मेरी आंख निकल गई। अब पूरी हदीस अल्लाह ने फरमाया, अच्छा जाओ अब मूसा से कहो कि मूसा
एक बैल है उस पर हाथ रखो और जितनी बाल हैं हर बाल के बदले एक साल की जिंदगी तुमको दी जाएगी। आए मूसा अलैहिस्सलाम के पास, फिर फरिश्ता आया, कहा कि और पहली मरे नहीं बताते मैं मलकुल मौत हूं। चलो भाई अब किया है, तो मूसा ने पूछा अच्छा फिर इस सारे एक बाल के बदले एक साल के फिर क्या होगा? कहा फिर तुम्हारी रूह कब्ज़ करने के लिए आज छोड़ेंगे नहीं। तो कहा भाई इतना मुश्किल है तो अभी लेकर चलो। हदीस आ गई। अब कहते हैं ये अकल में आने वाली बात है, अकल में आने वाले मूसा फरिश्ते को मार दे, फरिश्ता इतना कमजोर। मेरे भाई यहां अल्लाह ताला ने इम्तिहान लेना था कि देखा मूसा मरुत से डरते हैं, मरने के लिए तैयार है कि नहीं, और आए इंसानी शक्ल में, इंसानी शक्ल में समझ करके मारा, ठीक है ना। अब इंसानी शक्ल में बतौर इम्तिहान के लिए आ जाना खबरी, अब उस खबर लेकर के फरिश्तों का इंसानी शक्ल माना कोई ऐब की चीज तो नहीं है। आप दो तीन मिसालें, अकल, अकल लगाई और बुखारी की हदीस का इनकार, बुखारी को झूठा करार दे दिया गया, बुखारी को गैर मोतबर करार दे दिया गया। लेकिन अब आगे बढ़े, कुरान पाक के अंदर इमाम शाफी रहमतुल्लाह एक बड़ी अच्छी बात कहते थे, कहते कोई सही हदीस ऐसी नहीं है जिसकी असल कुरान में मौजूद ना हो। ये इमाम शाफी के लिए था, कोई ऐसी सही हदीस नहीं जिसकी असल कुरान में मौजूद ना हो। अब आए सूरते जारियात, सूरते आराफ, सूरते हूद, सूरते शोरा, तमाम कुरानी आयात को देख डाले, सूरतों को हजरत लूत अलैहिस्सलाम के ऊपर अदाब के, हजरत लूत अलैहिस्सलाम पर जो फरिश्ते आए थे लड़कों की शक्ल में आए, लूती लोग जैसे लड़के पसंद करते थे, अल्लाह अकबर, आए कि नहीं आए? आए, और माशाल्लाह हजरत लूत के घर में सीधे गए, जब जाने लगे तो शैतान ने देख लिया हाँ बड़े अच्छे खूबसूरत जा रहे हैं जैसे तुम पसंद करते हो, बदमाश लोग लूत अलैहिस्सलाम के घर पर हमला कर दिया। अब वो नौजवान कंवर बिला दाढ़ी मोछ के बच्चे जैसे उनको पसंद थे ऐसे ही, अब वो आगे बढ़े, हाथ लूत अलैहिस्सलाम अपील करते अल्लाह के बंदो देखो ये मेहमान आए हैं कहीं से, अगर इनके साथ तुमने बदतमीजी की, ये पलट करके जाएंगे अपने गांव में बताएं तो पूरी कौम बदनाम होगी, यहाँ उलाए बनाती हूँ ना थरकुम। देखो अभी भी लूत को पता नहीं कि मेहमान नहीं बल्कि कौन है, फरिश्ते हैं, कौन से मुश्किल है भाई, कितनी हदीस, एक हदीस का इनकार सिर्फ अक्ल की बिना पर सैकड़ों कुरानी आयात का इनकार हो जाता है। दोस्तों अक्ल नहीं, लॉजिक नहीं, बल्कि शरीयत के नुसूस को देखा जाएगा। अब नमाज पढ़ने में क्या लॉजिक है? लॉजिक नहीं देखना, अल्लाह के ने नमाज पढ़ने को हुक्म दिया, नबी ने हुक्म दिया, हम उसके पाबंद है, हमारी अकल में आए या अकल में नहीं। हमारे भाई बैठे, अच्छा भाई ये क्या बताएं, जोहर की चार रकात सिर्री है इसमें क्या लॉजिक है, और फजर की नमाज जहरी है उसमें क्या लॉजिक है? होना लॉजिक तो हमारी ये कहती है कि फजर की नमाज सिर्री होती क्योंकि लोग सोए रहते, किसी की नींद खराब ना होती, और ईशा की नमाज क्या होती? सिर्री होती। अल्लाह अकबर। मेरे भाइयों जरा सोचो, हमारी तो ये है, लेकिन लकत कान लकुम फी रसूल उसतुन। अल्लाह अकबर। फरिश्तों ने क्या कहा? लूत डरो नहीं, लई यसिलू इलैक, इनमें से कोई जालिम तुम्हारे हमारे हमको हाथ नहीं लगा सकता, आपके करीब नहीं आ सकता, आप डट के मुकाबला करें, हम अल्लाह के फरिश्ते हैं, हम अजाब लेकर के आए हैं, हमारे करीब कोई नहीं आ सकता, बस ऐसा करें सुबह होने के पहले पहले आप शहर छोड़ करके चले जाएं ईमान वालों, लेकिन अपनी बीवी को छोड़ करके जाना। किसको? हमारी तो अकल यही कहती कि बीवी को जो छोड़ दें, बीवी नबी की बीवी है, जब शेख अब्दुल कादरी जिलानी का कुत्ता जो है जन्नत में जा सकता है
तो हजरत सोचो हमारी लॉजिक तो यही है, हजरत गौसे आदम का कुत्ता जन्नत में जा सकता है तो नबी की बीवी क्यों नहीं जा सकती? नहीं, तुम्हारी लॉजिक अल्लाह ताला के यहां है जन्नत काफिरों पर अल्लाह ने हराम कर रखा है, बीवी काफिर आती जहन्नम में गई अदाब के, बीवी को नहीं लेके जाना। अल्लाह अकबर। देखो हजरत फरिश्ते जो हैं इंसानी शक्ल में आए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरिश्ते लूत के यहां जाने के पहले पहले कहां आए? हल अता कहदीस फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पूरा बछड़ा दबा करके गोश्त पूरा भुन करके लाए, बड़े अच्छे मेहमान आए हैं, मेहमान कहते मैं नहीं खाऊंगा, मैं फरिश्ता हूँ, अल्लाह को सलाम भी कर रहे हैं, मुलाकात भी कर रहे हैं, बशारत भी दे रहे हैं, तो इसमें कौन सी याद है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास मलकुल मौत इंसानी शक्ल में आए, वो भी अल्लाह ने जब भेजा इम्तिहान लेने के लिए, तो ये हमारी अकल परस्ती जो है इसी ने सारा बेड़ा गर्क किया है। जितने बातिल फिरके पैदा हुए हैं हर बातिल फिरके की बुनियाद किस पर थी? अकल परस्ती पर। तो इस्लाम में अकल परस्ती नहीं है, क्या है? अल्लाह ताला की इबादत होगी, और कुरान और सुन्नत में जो कह दिया गया हमारी अकल में आए या ना आए, ला युमेनो अहादुकुम, ला युमेनो अहादुकुम, हदीस अभी हो रहे ना, ला युमेनो अहादुकुम, ए मेरे उम्मत के तुम में से कोई भी कलमा पढ़ने के बावजूद मुसलमान नहीं हो सकता, ला युमेनो अहादुकुम, तुम में से कोई आदमी सही मानों में ला युमेनो अहादुकुम, अहादुकुम अल्लाह ने सहाबा को खिताब किया, तुम में से कोई मुसलमानों कलमा पढ़ लिए हो, मेरी सोहबत नसीब है, लेकिन तुम में से कोई आदमी उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता, कब तक? जब तक कि मेरी लाई बात और शरीयत को आंख बंद करके कबूल ना कर ले, अपनी समझ अपनी अकल अपना फहम अपना शौक सारी चीजें जब तक मेरी सुन्नत के लिए छोड़ ना दे, कुर्बान ना कर दे, तुम में से कोई आदमी मोमिन नहीं हो सकता। तो दोस्तों ये अकल परस्ती का कोई तसव्वुर इस्लाम में नहीं है। सारी बिदात और सारी खुराफात जो दुनिया में पैदा हुई है सारे बातिल फिरके, सब की बुनियाद क्या है? अकल परस्ती पर। अकल परस्ती नहीं, अल्लाह की इबादत होगी। और इसलिए याद रख लेना कुरान की दो तीन आयतें, जब कोई इंसान अपनी लॉजिक अपनी अकल को तरजीह देने लगता है तो अल्लाह फरमाते ये मुझ को अल्लाह नहीं मानता बल्कि इसने अपने नफ्स को अपना इला। अरअयता मन इत्तखदा इलाहु हवा, ए नबी क्या आप उसको नहीं देखते जिसने अपनी अक्ल को अपना माबूद बना रखा है? अल्लाह अकबर। कुरान पाक के मुख्तलिफ मकामात पर यह है मेरे भाइयों कि इंसान अपनी अक्ल को अपनी पसंद को अपनी शहद को क्या बना लेता है? इलाह बना लेता है। इसलिए इसलिए दोस्तों हमें जो कहना था वो ये कि इन हम अक्ल परस्ती से बचें। और सबसे बड़ी चीज क्या है, बहुत अफसोस के साथ मैं यूके में था तो एक हादसा हुआ था सिडनी के अंदर, एक साहब आए और उन्होंने बड़ी अजीब से बात की, कहा देखो देखो आया फायरिंग करने वाला नहीं पूछा तुम वहाबी हो या हनफी हो या शाफई हो मालिकी हो शिया हो या सुन्नी, उस सबको एक समझता है देखो फायरिंग चला कर दिया, लेकिन तुम लोग आपस में लड़ करके सुन्नी है ये शिया है वहाबी ये लहाबी ये बरेल का ये सब छोड़ो सब एक हो जाएं। मेरे भाइयों जरा कितनी अजीब सी बात है, कितनी अजीब सी बात है। सिर्फ एक हदीस सुना करके बात को हम खत्म कर देते हैं, जरा गौर करें सही मुस्लिम की हदीस कहाँ की? सही मुस्लिम किताबुल ईमान की हदीस। और गालबन इस हदीस को सुन लेने के बाद बहुत सारे इश्काल दूर हो जाएंगे। दोस्तों मेरे भाइयों हम कहाँ करें ये काफिर, हम नहीं कह रहे, हम कहते हैं कि हक एक है। क्या है? हक एक है। अब जरा सुनो
क्या हम ऐसे ही खामोश रहे? कितना बड़ा हम कहते हैं भले ही नहीं, सबकी सुनो, जिसकी बात अच्छी लगे उसको कबूल कर लो। आज बहुत बड़ा तबका है, जब उनसे कहा जाता है भाई उनको नहीं सुनो, काली पगड़ी वाले को नहीं सुनो, हरे पगड़ी वाले, क्यों? काली पगड़ी वाले का दिल भी काला हो गया है, समझ गए ना, करते करते दिल ही काला हो गया, सिया, समझ गए ना, बिल्कुल राफदियों का आलम बरदार, छुपा हुआ चोर, उसकी नहीं सुनो, इसकी नहीं सुनो, उसको नहीं सुनो। तो लोग कहते हैं कुछ क्या हरज है, हम सुनते सबकी हैं, जिसकी जो बात अच्छी लग जाती उसको हम कबूल। क्या मतलब हुआ कि नहीं, आपके अच्छे होने का मेयार आपका नफ्स है। अब जरा हदीस सुनो, उसके बाद बात खत्म कर देते हैं इंशाल्लाह। सुनन अमेरिका सही मुस्लिम किताबुल ईमान की हदीस, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद, गौर से सुनेंगे तभी समझ में आएगी। नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मा मिन नबीयिन बअसहुल्लाहु इल्ला काना फी उम्मतिही अस्हाबुन व हवारियून यक्तदून बिअम्रिही व यहतदून बिहदीही। अल्लाह अकबर। आपने फरमाया लोगों कितनी प्यारी बात, मालूम पड़ता है कि नबी अलैहिस्सलाम आज हमारे फितने का इलाज बता रहे हैं। अल्लाह ने फरमाया, हदीस के रावी अब्दुल्लाह बिन मसूद, अल्लाह के फरमाया, अल्लाह ने फरमाया, ऐ लोगो, मा मिन नबीयिन, दुनिया में जितने भी नबी अल्लाह ने भेजे हैं हमसे पहले, हर नबी के सहाबी दो तरह के थे। कितने तरह के? दो तरह, याद रखो। मा मिन नबीयिन बअसहुल्लाहु इल्ला काना फी उम्मतिही अस्हाबु व हवारियून। ऐ मेरे उम्मत के लोगो, याद रखो, हमसे पहले भी जितने अंबिया भेजे, हर नबी और हमारे भी नबी, हमारे भी, हम उन्हें भी शामिल है, हर नबी के सहाबी दो तरह के होते थे, एक थे असहाब और एक थे हवारी। असहाब सहाबी की जमा, असहाब कहते असहाब रसूल, हवारी हर नबी के साथ के सहाबा जो थे, अल्लाह ने साथी दो तरह के रखे थे, एक थे असहाब आम सहाबा और एक थे हवारी। क्या थे? हवारी यानी मखसूस बड़े लोग, जैसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारी थे, कहा जाता 12-13 हवारी, कार हवारी यूना नहनो अंसारुल्लाह। अल्लाहु अकबर। आखिरी नबी मोहम्मद सल्लम के तकरीबन कहा जाता है, आप लोगों ने सुना होगा, कम से कम 1,40,000, कितने 1,40,000 वो लोग थे जिनको ईमान की हालत में नबी का दीदार नसीब हुआ, कम से कम 1,00,000 इनको कहा जाता है सहाबी। सहाबी तो सब हो गए, और एक है अशरे मुबशरा, अबू बकर, उमर, उस्मान, ये सारे लोग, अली, अशरे मुबशरा। लाजमी चीज है, अल्लाह के रसूल के सहाबी भी दो तरह के, एक आम सहाबा, दूसरे, इसीलिए अदिल्ला नबी अलैहिस्सलाम, इमाम तिर्मिजी रहमतुल्लाह अलैह अपनी मशहूर किताब शमाइल के अंदर नकल करते हैं। और कुछ जो लोग हमारे साथ जुड़े होंगे शमाइल की शरह में, उन्होंने सुना होगा, हर नबी, नबी अलैहिस्सलाम के दो किस्म के सहाबा, कुछ ऐसे थे जो मस्जिद में सुन लिए, सीख लिए, चले गए, और कुछ लोग ऐसे थे जब नबी घर में भी जाते थे तो वहां भी एक मजलिस होती थी। अल्लाहु अकबर। वहां भी क्या होती थी? घर में मखसूस जो सहाबा थे उनके साथ होती थी। मस्जिद में आपने जो बात बताई, हा हाजरीन में से हर इंसान ने सुन लिया, लेकिन आप घर में जाते तो वहां आपके मखसूस लोग जाते, उनको कहा जाता अदिल्ला। क्या कहते हैं? अदिल्ला। क्या मतलब? नबी अलैहिस्सलाम के मखसूस मजलिस में सुनते थे, और हर एक दलील था, यानी हर एक की जिम्मेदारी थी कि यहां से जाए और दूसरे आम लोग सहाबा को बता दे, मखसूस थे। फिर आपने फरमाया नबी के जो भी सहाबी थे, चाहे असहाब हो या हवारी हो, वो दो चीजें करते थे, गौर से सुने। नंबर एक,
कानु यहतदून बिहदीही, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका अपनाते थे। क्या अपनाते थे? तरीका, यानी आपके चाल चलन, उठना बैठना, खाना पीना, सोना जागना, ये सब करते थे। ये क्या थे? इक्तदा का। इसको कहा जाता है कानू यहतदून बिहदीही, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका जो आपने अमल था, जिसको कहते हैं हदीसे फेली, अमल अल्लाह के रसूल का अमल देखते थे और उसको अपनाते थे। कहते नहीं, नबी ने ऐसे किया है तो मैं भी ऐसे ही करूंगा। अल्लाह अकबर। सुना होगा कि एक सहाबी आए अपने वालिद के साथ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, तो गर्मी का मौसम था, गर्मी का मौसम और पंखे वगैरह कुछ थे नहीं, आपने अपना बटन ऐसे खुला रखा था, सीना खुला था ताकि हवा लगे। आए बाप बेटे मुसलमान हुए, मुसलमान होके चले गए, तो जिंदगी में उस सहाबी ने बटन लगाया ही नहीं। दर्दी के यहाँ सिलाते थे, बटन लगाता था, लेकिन उन्होंने जिंदगी में कभी बटन बंद नहीं किया। क्यों? लोग कहते यार सीना बंद कर लो, हवा लग जाएगी। कहते क्या बताएं, लग तो जाएगी, लेकिन इन आँखों ने नबी को जब देखा, दीदार हुआ तो बटन खुला था, तो आपका दीदार कर लेने के बाद इस हालत में बटन बंद करने के दिल चाहता ही नहीं। दुआ करो अल्लाह ताला हम सबको तौफीक नसीब फरमाए। देखें जो देखा कर नबी अलैहिस्सलात शाम सुन्ने विदाउद की रवायत, एक अदान हुई, इकामत हुई, आप मुसल्ले पे चले गए, नमाज पढ़े, ठीक है ना, नमाज पढ़ाए, पहली रकात के पहले सजदे में गए तो जिब्राइल अमीन ने आकर के कान में कहा जूता उतारे, आपके जूते में गंदगी लगी है, क्या ख्याल है? हदीस है ना, अल्लाह के बंदो जूता उतारे, गंदगी लगी है। नबी ने नमाज ही सजदे की हालत में जूता निकाल करके ऐसे रख दिया। अल्लाह के रसूल का पता चला जब जिब्राइल अमीन आए, हमारे यहाँ पीर का मक यहाँ बैठा मक्के को आपको देखता रहता है, आलिमुल घेतरा, सोचो कैसी बेदीनी बेवकूफी की हरकत, समझ गए ना। और आज भी कहते हैं नबी आलिमुल गैब, अगर आलिमुल गैब होते तो गंदा जूता ले, गंदगी वाला जूता कैसे पहन के जाते, आलिमुल गैब सादा अल्लाह वादुल्ला। बहरहाल अल्लाह अकबर, सजदा किया, सजदे से उठे, तो ये वो जमाना था जब सहाबे कराम खुली आंखों से नमाज पढ़ते थे। आज हमारा बुजुर्गी के एक तरीके से आंखें बंद करके नमाज पढ़ो, ये भी ना जाए थी, ये बेला वजह सुन्नत के खिलाफ है, समझ गए ना, सुन्नत के खिलाफ है। तो ये वो जमाना था कि आंखें खुली रखते थे सहाबे कराम। देखा जूता निकला हुआ है, वल्ला हर सहाबी ने नमाजी की हालत में अपना जूता निकाल करके रख दिया। आपने नमाज पूरी पढ़ाई और आप यही समझ रहे थे मैंने ही जूता निकाला है, जब सलाम फेर के मुक्तदियों को तरफ किया तो सबके जूते निकले पड़े हुए थे। आज फरमाया तुम लोगों ने जूते क्यों निकाला? या रसूलल्लाह हम तो बस आपको देखते हैं, आपको जूता पहन के नमाज पढ़ते हुए देखा, हमने भी पहन के नमाज पढ़ी और सजदे से सर उठाए तो देखा कि नबी ने जूता निकाल दिया है, तो हम तो जो आपको देखते हैं वही करते, हम लोगों ने भी अपना जूता निकाल दिया। इसको क्या कहा जाता है फिर? हदीसे कौली, हदीसे फेली, हदीसे फेली। और आज अगर किसी से कहे अल्लाह रसूल दाढ़ी रखते सीने पर, भाई ठीक है अल्लाह के रसूल ने अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं, भाई ठीक है अल्लाह के रसूल ने लंबी दाढ़ी रखी उनका अमल था, लेकिन आपने फरमाया तो नहीं, एक फितना है हमारे यहाँ। कहते हैं अल्लाह के रसूल ने किया लेकिन कहा तो नहीं, यानी वो दिल को बहलाने एक उधर हुज्जतबाजी, समझ गया ना। अल्लाह आपके कौली हदीस पर अमल करता है ना, सुन फेली हदीस पर एक बहाना जवाब देना है कुछ उसको। तो सहाबे किराम ने कहा अल्लाह के रसूल हम तो जो आपको देखे वही किए, आपने बयान फरमाया
मेरे जूते में गंदगी लगी थी, जिब्राइल अमीन ने आकर के बताया नापाक जूता था तो इसलिए मैंने निकाल दिया, तुमको जूता निकालने की जरूरत नहीं थी। अच्छा आज तो हो गया, लेकिन आइंदा जब मस्जिद में आना जूता पहन के नमाज पढ़ने की हो जरूरत हो तो चपलट के दे, अगर जूते में कहीं गंदगी लगी हो तो जमीन पर खूब रगड़ करके उसको साफ कर लेना, फिर नमाज पढ़ना, लेकिन मस्जिद में नहीं आना। ये जैसे जनाजा पढ़ रहे हैं, बारिश हुई है, की चढ़े या कहीं माशाल्लाह कहीं नमाज पढ़ रहे हो, बाहर जमीन गर्म है, मुश्किल हो रही है, आप पहन जूता पहन के नमाज पढ़ें, कोई मुद्दा का कोई हरज नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं कि अगले जुमे को कहें आ जाएं खतीब साहब पर जूता पहन, क्यों, हम सुन्नत को जिंदा कर रहे हैं, ये समझ गए ना, एक जायज चीज है, ये सुन्नत को जिंदा ना करे, समझ गए ना। वो कच्ची जमीन थी, कच्चा फर्श था, माशाल्लाह ये कालीन बिछा हुआ है। चलो तो नबी अलैहिस्सलाम देखें, सहाबा ने जो किया वो अल्लाह रसूल को जो देखा करते हुए सहाबा ने कर दिया। तो कहते हैं हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद, सहाबा दो चीजों पर यह तदू नबी, नबी को जो करते देखा सहाबा ने उसको अपना लिया, वरक तदूना बे अमर ही, और जिस चीज का अल्लाह रसूल ने हुक्म दे दिया उसकी भी आपने इत्तेबा की। तो कुरानी आयत सूरे ताहा और सूरे आले इमरान, जिसका खुलासा यह है कि अल्लाह ने हमें दो चीजों का हुक्म दिया है, नंबर एक नबी की इताअत का और नंबर दो नबी की फरमाबरदारी का, ये इत्तेबा का, किसका इत्तेबा और इताअत, दो चीजों का हुक्म है मुसलमानों, नबी की इताअत भी जरूरी और नबी की इत्तेबा भी जरूरी। इत्तेबा कहते हैं नबी के कौल पर अमल करना, समझ गए ना, और इताअत क्या कहते हैं, इत्तेबा और इताअत, फत्तबेउनी वातीउ अमरी, इताअत कहते हैं अल्लाह के रसूल जो जबान से कहे उसकी इताअत करना, और इत्तेबा कहते हैं नबी के फेल की इत्तेबा करना, और आप क्या कहें, हदीस कौली पर अमल करना इताअत कहा जाता है, और आपके फेल पर अमल करना क्या है, इत्तेबा है। तो दोस्तों ये दो किस्म के सहाबा थे, आगे जो बताना चाहते थे आन व सुम्मा इल्ला, फिर एक अरसे के बाद सारे नबियों के यहां और हमारी उम्मत में भी एक अरसे के बाद अब खल्फ पैदा होंगे, कौन खल्फ, खा ला फा, लेकिन अलग होता है, अगर खल्फ पढ़ देंगे तो होता है कि अच्छा जानशीन, और खल्फ पढ़ेंगे तो बुरा, आपका बेटा नालायक निकल जाए, बेदीन, कहेंगे उसका खल्फ है, और अगर आपके तरह दीन पर रहे कहते खल्फ है, क्या खल्फ, ये सिर्फ जबर और जज़्म का फर्क है। सुम्मा इन्हा तखल्फ मिन बादहिम खल्फुन, फिर अंबिया के जाने के बाद, अंबिया के जाने के बाद अल्लाह अकबर, क्या किया, अंबिया जब चले गए तो ऐसे लोग पैदा हो गए, ऐसे लोग पैदा हो गए दोस्तों, अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाए यकूलूना माला या फलून, कहते वो हैं जो खुद करते नहीं है और करते वो हैं जिसका हुक्म किताब और सुन्नत ने नहीं दिया है, नहीं फर्क महसूस हुआ, करते हैं वो जिसका हुक्म नहीं है, करते बहुत कुछ है लेकिन जिसका हुक्म है किताब सुन्नत को नहीं, और करते कहते हैं वो जो करते नहीं। आपने फरमाया ऐसे लोग जब मेरी उम्मत में पैदा हो जाएंगे फमन जाहदहुम बिलिसानी फहुवा मोमिन, ये तो किसी गैर मुस्लिम की बात नहीं हो रही, किसकी हो रही है, उन उम्मतियों के बारे में अल्लाह फरमा रहे हैं जो सिराते मुस्तकीम छोड़ देंगे। फमन जाहदहुम, जो अपने हाथ से जिहाद करेगा, बुराई मिटाएगा, इनकी इस्लाह करेगा, वो तो मोमिन होगा, और जो अपने जबान से जिहाद करेगा,
یعنی زبان سے ان کو امر بالمعروف نہیں یعنی منکر کرے گا وہ بھی مومن ہوگا. نمبر تین, کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو زبان سے نہیں کہہ سکیں گے, ہاتھ سے نہیں روک سکیں گے, لیکن دل سے برا سمجھیں گے, نفرت کریں گے, کر تو رہا ہے لیکن غلط ہے, موقع ملے گا تو ختم کروں گا. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جس نے ایسا کیا فہو مومن ہے. اب ولیس وراء ذلك حبۃ خردل من ایمان, اگر یہ تینوں درجے نہیں ہیں تو اب اس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان باقی کیا سمجھ میں آیا؟ میرے بھائی, برائی کا مٹانا, سنت کے خلاف عمل سے روکنا, بدعات, شرک, ضلالت, کفرائی, گمراہی, جس کو امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرتے, فرائض دین میں سے, اس کو چھوڑ کر کے نہیں, جو جیسے بھی کر رہے وہ سب کرنے دیں, سب کو کہیں ایک ہو جائیں سب, جس کی یہ میرے بھائی بہت بڑے اسلامی فریضے کا اور اصلاح و ارشاد کا دروازہ بند کرنا ہے. اور ایسے روشن خیالوں کا کوئی تعلق دین اسلام سے نہیں ہے, اور نہ ہمیں ایسے لوگوں کو سننا چاہیے نہ ان کے پاس جانا چاہیے. کیوں؟ جو اتنا بڑے فرائض کو ترک کرنے والا ہو, وہ لچھی دار باتوں میں آ کر کے دھوکہ نہیں کھاؤ میرے بھائی. امر بالمعروف نہی عن المنکر کر, یہ فرائض دین میں سے ہے. آپ کتاب اللہ سنت رسول عمل کرتے رہیں اور اس کے مطابق آپ عمل کریں. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے, اور جو باتیں ہم نے کہا ہے اللہ رب العالمین ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق دے.